फ्रेंड्स, फिंगर को क्रैक करने का मजा किसने नहीं लिया होगा। इस वीडियो में हम कॉज ऑफ प्रोड्यूसिंग साउंड बाय क्रैकिंग नकल्स के बारे में जानेंगे। दो बोन्स के बीच में साइनोवियल फ्लूइड मेड ऑफ मेनली नाइट्रोजन रहता है, जो कि बोन्स को न्यूट्रिशन देता है। साइनोवियल फ्लूइड में नाइट्रोजन बबल्स फॉर्म होते हैं, जो कि बोन्स के मूवमेंट के कारण बबल्स पॉप करते हैं। That means if you crack one knuckles, then after 20 to 15 minutes, bubbles again form and then you can crack the knuckles. Thanks for watching my video.